फ्रेंड्स, आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का डे 46 है, 46वां दिन है और आज हम सीखने वाले हैं फोनिक साउंड ऑफ ब्लेंड लेटर्स ST एंड SW। फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। स्टार्ट करते हैं ST से। साउंड होगा S का स एंड T का साउंड होगा ट एंड दोनों मिलाएंगे तो साउंड क्रिएट होगा स्ट। फोनिक साउंड बनेगा इसका स्ट। ST को कंबाइन करेंगे तो मिक्स होने के बाद स्ट साउंड क्रिएट होगा। एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है ST स्ट स्ट आर स्टार, स्ट आर स्टार। अगला है स्ट एक स्टेक, स्ट AKE, स्ट एक स्टेक। अगला है स्ट ऊल स्टूल, स्टूल। एंड अगला है स्ट ऑफ स्टॉप, स्टॉप। अगला है स्ट ओन, स्ट ओन स्टोन, स्टोन। नेक्स्ट है स्ट ऑल स्टॉल। अगला है स्ट एक स्टिक एंड स्ट एम्प स्टैम्प। आखिरी है स्ट आर्व स्टार्व, स्टार्व। एक बार फिर देखते हैं। स्ट आर स्टार, स्ट एक स्टेक, स्ट ऊल स्टूल, स्ट ऑफ स्टॉप, स्ट ओन स्टोन, स्ट ऑल स्टॉल एंड स्ट एक स्टिक, स्ट एम स्टैम्प एंड स्ट आर स्टार्व। अगला देखते हैं SW। S का साउंड होगा स, W का साउंड होगा व। मिक्स करेंगे साउंड क्रिएट होगा स्व। हिंदी में कहेंगे स्व, SW स्व। एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है स्वइम स्विम, स्वइम स्विम। सेकंड है स्व AN, AN स्वान, स्वान। अगला है SWING, ING का साउंड होता है इंग, तो ये हो गया स्विंग, स्विंग। अगला है SWEET, स्व ईट स्वीट, स्वीट। अगला है स्व EEP स्वीप, स्वीप। सेकेंड लास्ट है स्व आइप स्वाइप एंड लास्ट वन स्व एटर स्वेटर, स्वेटर। एंड आखिरी एक और है, ये है स्वाम, स्वम स्वाम, SW। ये स्वैम, ये है स्वान और ये स्वैम, SWAN स्वान और SWAM स्वैम। एक बार फिर देखते हैं। स्व इम स्विम, स्व AN स्वान, स्व ING इंग स्विंग एंड स्वीट, स्व ईप स्वीप एंड स्वाइप स्वेटर और आखिरी है स्वैम, स्वैम। ये प्लस का साइन है। ओके, एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल हमारा है स्टॉप, स्टॉप स्टैग, स्टॉप द स्टैग, स्टॉप द स्टैग। सेकेंड एग्जाम्पल है स्वैम, ये वाला स्वैम एंड स्टिक, स्वैम एंड स्टिक। आई स्वैम विथ द स्टिक। थर्ड है स्टिक स्टोन स्विंग, स्टिक स्टोन एंड swing, stick stone on the swing।
stick, stone on the swing. Fourth example, sweater, star. A sweater has a star on it. A sweater has a star on it. Star. Fifth example, stick, stamp, stake. Stick, stamp and stake. Stick the stamp for stake. Stick the stamp for stake. And last example, she, starve and sweet, stall. Starve, sweet and stall. She starve for sweet at stall. She starve for sweet at stall. ओके फ्रेंड्स, तो हमने कंप्लीट कर लिया एग्जाम्पल भी। फ्रेंड्स, आज का लेसन खत्म होता है यहीं पर और हम मिलते हैं अगले लेसन पे किसी नए अल्फ़ाबेट, किसी नए फोनिक साउंड के साथ। तब तक के लिए आप सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक जरूर शेयर करें, जिससे इंग्लिश सीखने में जिसे प्रॉब्लम है उन्हें हेल्प मिल सके। और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। थैंक यू वेरी मच।